हेलो दोस्तों, कैसे हो आप। आशा रखता हूँ सब अच्छा होगा। दोस्तों, ये मैंने एक एम्पलीफायर बनाया है जो इस तरह का उसका लुक है, और उसमें सिर्फ एक वॉल्यूम ही लगाया है, पोटेंशियोमीटर वाला वॉल्यूम, और कोई बास ट्रबल वाला कोई, ये मैंने दोनों खाली रखे हैं, कुछ भी नहीं लगाया। और यूएसबी का एक पैनल लगाया, ये पावर स्विच है, और ये यूएसबी ऑन ऑफ के लिए है, और उसका यूएसबी के पावर के लिए सिर्फ इतना ही मैंने उसमें लगाया हुआ है। दोस्तों, ये दोस्तों उसका अंदर का लुक है, आप देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने उसमें ये सैमकॉन कंपनी का 4440 की आईसी वाला एक बोर्ड लगाया है। सिर्फ एम्पलीफायर है, उसमें बास ट्रबल नहीं है। और उसके अंदर ये झनकार बीट वाला जो मिलता है, झंकार वाला, वो उसमें लगाया है। तो मैंने सिर्फ 4440 वाला और झनकार बीट वाला लगाया है, और उसमें से इनपुट देके उसमें से डायरेक्ट वॉल्यूम थ्रू, ये पोटेंशियोमीटर थ्रू उसमें आउटपुट दे दिया है। इसमें सिर्फ ये एक पोटेंशियोमीटर वर्क करेगा। मुझे सिर्फ ऐसा ही एम्पलीफायर बनाना था दोस्तों, और उसमें मैंने ये 2 एम्पियर का ट्रांसफार्मर लगाया है, और जिसके अंदर दोस्तों 1000 यूएफ वाले कैपेसिटर लगाए हुए थे, जिसको मैंने रिप्लेस करके 2200 के दो अंदर लगा दिए हैं। ये उसमें लगाए हुए थे दोस्तों, तो उसमें रिप्लेस करके मैंने 2200 25 वाट वाले ये दो लगा दिए हैं। कैल्ट्रॉन कंपनी के ओरिजिनल जो साइन वाले आते वही लगा दिए हैं। तो दोस्तों, इस तरह से ये पूरा जुगाड़ किया है। तो दोस्तों, मैं उसका साउंड भी आपको सुना देता हूँ। बहुत अच्छा साउंड बज रहा है दोस्तों, और ये बोर्ड बहुत अच्छा उस पर मैचिंग होता है। और मुझे जो साउंड चाहिए वो मैंने ऑलरेडी यहाँ मैच कर दिया है, फिक्स कर दिया है। तो मुझे उसके कवर खोलने का कोई ज़रूरत अभी नहीं लगेगा, इसलिए मैंने ये सारा किया है दोस्तों। दोस्तों, इस तरह से उसका साउंड टेस्ट था। बहुत बेस दे रहा है दोस्तों। अगर आपको कुछ भी चेंज करना है आपकी इच्छा के अनुसार, तो ये 4 यहाँ पर जो दिए हुए, यहाँ पर पोटेंशियोमीटर है चारों, आप अपनी इच्छा के मुजब उसको रिप्लेस कर सकते हैं। और एक परमानेंट साउंड जो आपको पसंद है वो साउंड उसमें सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से ये पूरा साउंड टेस्ट था। मुझे तो बहुत अच्छा पसंद आया, इसलिए मैंने ये पूरा जुगाड़ किया। दोस्तों, आप भी कर सकते हैं, कोई ज़्यादा खर्च होता नहीं है। ये रिटेल के अंदर मुझे 60 रुपये में मिला, ये मुझे रिटेल के अंदर 240 रुपये में मिला। ये दोनों का मैंने 300 रुपया पे किया। और ये ट्रांसफार्मर, कैबिनेट आदि सब बाज़ार में मिलता ही है दोस्तों। तो ये वीडियो था दोस्तों। कमेंट में लिखना आपको ये मेरा जुगाड़ कैसा पसंद आया। सो थैंक यू अगेन फॉर वॉचिंग माय वीडियो दोस्तों।